الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر إلا شيئا أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صدق الله مولانا العظيم بزرگ اور دوستو گزشتہ جمعہ میں نے بتایا تھا کہ اللہ جل جلالہ کے یہاں ایمان کے بغیر کوئی نیکی کوئی اچھا کام مقبول نہیں ہے اس وجہ سے سب سے پہلے ہمیں ایمان لانا چاہیے اور اس کے بعد بتایا تھا کہ کن کن چیزوں پر ایمان لانا چاہیے اور اس میں میں نے دو تفصیل تمہارے سامنے ذکر کی تھی اور بتایا تھا کہ ایک کو تو کہتے ہیں ایمان منجی یعنی نجات دینے والا ایمان اتنے عقیدوں پر ایمان لانا ضروری ہے کہ ان سب کے اوپر ایمان تمہارا ہونا چاہیے اگر اس میں ذرا سی بھی کسی ایک چیز میں بھی کمی ہو گئی تو ساری ایمان کی ساری چیزیں سب بیکار چلی جائے گی وہ ایمان معتبر نہیں ہوگا آپ حضرات نے سنا ہوگا کہ قرآن پاک میں جتنی آیتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل کی ہے سب کو ماننا ضروری ہے اب اگر کوئی آدمی کہے کہ میں ساری آیتوں کو مانتا ہوں لیکن ایک آیت کو میں نہیں مانتا اب اس ایک کو وہ نہیں مانے گا تو وہ ساری آیتیں مانتا ہے وہ سارا کا سارا بیکار ہو جائے گا تو اسی طریقے سے اللہ کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے جس کو میں نے ایمان مجمل اور ایمان مفصل کے ساتھ تمہارے سامنے ذکر کیا تھا اسی سے آگے اور مزید وضاحت کے لیے میں بتا رہا ہوں کہ حضرت اقدس تھانوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ایک کتاب لکھی ہے اور اس کتاب کا نام ہے بہشتی زیور اس بہشتی زیور کا پہلا حصہ آپ لیجئے اس میں سب سے پہلے عقائد ذکر کیا ہے عقیدہ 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 کر کے تقریباً 50 عقیدے اس میں ذکر کیے گئے یہ وہ عقیدے ہیں کہ جن کو ماننا ہمارے لیے لازم اور ضروری ہے جیسے میں نے گزشتہ بتایا تھا کہ ہم مطمئن ہیں کہ ہم تو مسلمان ہیں لیکن عقیدے میں کیا کہاں گڑبڑی ہے وہ پتہ نہیں چلتا ان عقیدوں کو دیکھو اور دیکھنے کے بعد ان عقیدوں کو درست کرو ان کے علاوہ علماء عقائد دیوبند تقویت الایمان نامی وغیرہ اور کتابیں بھی ہیں جس میں ان عقائد کو جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ما انا علیہ و اصحابی کہا ہے وہ سارے اس میں موجود ہیں اس کو ماننا ضروری ہے یہ ایمان منجی ہے اگر کوئی آدمی ایمان کو جو نجات دینے والا ایمان ہے جن جن چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے ان چیزوں کے ساتھ دنیا سے گیا کامیاب ہو گیا یعنی اب یہ آدمی ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں نہیں رہے گا اولاً اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے جنت دیں گے لیکن اگر کچھ نہیں ہوا تو بھی کچھ مدت کے بعد اس کو جہنم سے نکالا جائے گا اگر اس کو جہنم میں داخل بھی کیا جائے گا تو سزا کے لیے داخل نہیں کیا جائے گا بلکہ گناہوں کی صفائی کے لیے داخل کیا جائے گا دو چیزیں الگ الگ ہیں اب یہ ایمان منجی نجات دینے والا ایمان اس نجات دینے والے ایمان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کیا دیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا دیں گے یہ بھی ایک جاننے کی ضرورت ہے حدیث پاک میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری تفصیل ذکر کی ہے جہنم میں چلے جائیں گے جنتی جنت میں چلے جائیں گے یہ جہنمی جو یہاں ہمیں تکلیف پہنچاتے ہیں
वो वहां पर भी तकलीफ पहुंचाने से बाज नहीं आएंगे। वो कहेंगे अरे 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 तुम तो नमाज पढ़ते थे, रोजा रखते थे, अल्लाह ऊपर कहते थे, मस्जिद जाते थे, तुम्हें भी जहन्नम में डाला गया, हम भी जहन्नम में आ गए, क्या फर्क रहा दोनों में। अल्लाह तबारक व तआला को जोश आएगा, जला रहेगा कि मेरे बंदों को ऐसा ताना दिया जा रहा है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएंगे कि चलो सिफारिश की इजाज़त है। अब हर एक आदमी जिसको जिसको अल्लाह ताला ने तौफीक दी होगी, जिसको अल्लाह तबारक व तआला चाहते होंगे, वो लोग सिफारिश करेंगे कि अल्लाह ये हमारे साथ नमाज पढ़ता था, या अल्लाह इसने एक मरतबा मुझे वज़ू का लोटा भर के दिया था, या अल्लाह ये मुझे नमाज के लिए ले गया था, या अल्लाह ये इसने यूँ किया था, इसने मुझ पर एहसान किया था, मैं इसके लिए सिफारिश करता हूँ, उनको जहन्नम से निकालो। अब अल्लाह तबारक व तआला ईमान वालों को जहन्नम से निकालना शुरू करेंगे, उनकी मुद्दत भी पूरी होगी और निकलना भी शुरू होगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश, नेक लोगों की सिफारिश, दूसरों की सिफारिश, फिर अल्लाह तबारक व तआला कहेंगे कि बहुत सब लोगों ने सिफारिश कर ली, अब मैं बाकी रह गया, मैं अरहमुर रहीमिन हूँ। और फिर हदीस में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला लपे भरकर जहन्नम से गुनहगारों को निकालेंगे, ईमान वालों को निकालेंगे। बुजुर्गों और दोस्तों, बहुत ही खुश नसीब होगा वो आदमी जिसको जहन्नम के अजाब से अल्लाह तबारक व तआला हिफाजत नसीब फरमाए। दुआ करो अल्लाह ताला मुझे और आप हजरत को जहन्नम के अजाब से बचाए। अब उसके बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला फरमाएंगे कि देखो अगर कोई हो तो जहन्नम से निकालना हो तो कहा कि या अल्लाह अब वही लोग बाकी रह गए कि जो जिसको जहन्नम से निकालना नहीं, यानी ये काफिर लोग, मुर्तद लोग, मुनाफिक लोग, बगैर ईमान के लोग बाकी रह गए। हदीस में आता है कि जहन्नम में एक आदमी होगा, वो आदमी सबसे आखिर में जहन्नम से निकलेगा और सबसे आखिर में जन्नत में दाखिल होगा। सब जन्नत में पहुंच गए अपनी अपनी जगह पर, लेकिन ये आदमी जो है वो सबसे आखिर में जन्नत में जाएगा और सबसे आखिर में जहन्नम से निकलेगा। इसका ईमान, जो इसको ईमान मुंजी में नबी बताया, नजात देने वाला ईमान, वो उसके पास मौजूद था, लेकिन इतना कमज़ोर कि किसी की सिफारिश में वो आया ही नहीं कि जिसकी वजह से वो निकलता। लेकिन चूंकि ईमान था, अल्लाह को मालूम है कि इस बंदे के दिल में ईमान है। बहुत सारे आदमी दुनिया में ऐसे लोग होंगे कि मेरे और तुम्हारे नज़दीक तो हम उसको काफिर और मुशरिक करार देते हैं, लेकिन दिल का हाल अल्लाह को मालूम है, अल्लाह जानता है कि इसके दिल में ईमान है या नहीं है। अल्लाह ताला तो दिल की हालतों को जानता है, उसको मालूम है कि इसके दिल में ईमान था, इसलिए अब इसको जहन्नम से निकाला जाएगा। उसके जहन्नम से निकालने की जो तफसील हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है वो भी बड़ी अजीब है। वक्त है नहीं, लेकिन फिर भी कोशिश करता हूं। ये आदमी जहन्नम में, मैंने अभी बताया कि मुसलमानों को, गुनहगारों को, आसी को, नाफरमानों को, ईमान वालों को भी जहन्नम में जाना तो पड़ेगा, लेकिन ये जहन्नम में जाना अजाब और सजा के लिए नहीं होगा, बल्कि सफाई के लिए होगा। जो तुम्हारे गुनाह है वो गुनाह तुम्हारे दल जाए। जाहिर बात है कि दोनों में बड़ा फर्क होता है। सजा के लिए जो आदमी जेल में जाए वो, और वो आदमी कोई क्या है वैसे ही काम के लिए जाए, दोनों में फर्क होता है। बहरहाल इस आदमी को जब अल्लाह तबारक व तआला निकालना चाहेंगे तो उसके दिल में बाट डालेंगे। वो जहन्नम में अल्लाह ताला से दुआ करेगा कि या अल्लाह इस आग के जो लपट और आग के जो शोले हैं उसको देख देख के मैं तो परेशान हो गया, बस मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि मेरा मुंह ये आग के शोले से पलट कर दूसरी तरफ कर दिया जाए ताकि मुझे ये शोले नजर ना आए। अल्लाह तबारक व तआला कहा कि ये मेरे बंदे, चलो मैं कर देता हूँ, लेकिन फिर तुम दूसरा तो कुछ नहीं मांगोगे। कहा कि ना, मैं नहीं मांगने का। अल्लाह तबारक व तआला उसका फरिश्तों को हुक्म देंगे, वो उसका चेहरा पलट देंगे। जब पलट देंगे तो सामने वो जगह नजर आएगी कि जिस जगह पर शोले नहीं है, और जन्नत का इलाका उसके सामने नजर आएगा
बर्दाश्त करेगा वो, लेकिन फिर उसके बाद फिर वो कहेगा कि या अल्लाह मैं चाहता हूँ कि बस ये दरवाजे के पास मुझे भेज दो, बस वहाँ दरवाजे के पास, ताकि मुझे अच्छा रहे, मैं वहाँ रहूँगा। अल्लाह ताला कहेगा तूने अभी कहा था मैं नहीं मांगूँगा, ये हमारी आदत है, हम बारहा इरादा करते हैं लेकिन बारहा इरादा तोड़ देते हैं, वहाँ पर भी यही होगा। अल्लाह ताला कहेगा ठीक है चलो इसको दरवाजे के पास भेज दो, अल्लाह को भी निकालना है, दरवाजे के पास पहुँच जाएगा। दरवाजे के पास पहुँच जाएगा तो उसके सामने जन्नत का नज़ारा आना शुरू हो जाएगा, जन्नत दिखलाई देगी उसको। कुछ दिनों तक तो वो सब्र करेगा और सब्र करके कहेगा कि या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह, ओ जन्नत के दरवाजे के पास बाहर मुझे ज़रा भेज दो, मैं थक गया हूँ, अजीज हो गया हूँ, परेशान हो गया हूँ। बहुत देर तक दुआ करता रहेगा, अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल करेगा, अब उसको जहन्नम से निकालेगा। ये सबसे अखीरी है, अब इसके बाद जहन्नम से कोई निकलेगा नहीं और जहन्नम में कोई नया दाखिल होगा। अब वो पहुंच जाएगा वह जन्नत के दरवाजे के पास, दरवाजे के पास पहुंचेगा तो वो जन्नत की नज़ारे जन्नत की चीज़ें उसके सामने नज़र आनी शुरू होगी। वो कब तक बर्दाश्त करेगा? वो कहेगा कि या अल्लाह दरवाजे तक पहुंचा दिया, बस मुझे ज़रा अंदर पांव रखने की जगह दे दे ताकि मुझे भी ज़रा ये चीज़ नजर आए। अल्लाह ताला कहेगा तूने तो वादा किया था, ताकि वादा किया था लेकिन अल्लाह इनकी नेमतों को देखकर मुझसे सब्र नहीं हो रहा। बुजुर्गों और दोस्तों, वक्त नहीं है वरना जन्नत की नेमतें बताता, किस चीज़ में पड़े हुए हैं हम, क्या है ये चीज़, ये अच्छा मेरा मकान अच्छा, मेरी गाड़ी अच्छी, मेरी बीवी अच्छी, मेरे बच्चे अच्छे, मेरे पैसे, और ये सब में पड़े हुए हैं और सब गलत कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने इतनी उम्दा नेमतें तैयार कर रखी है कि जो हम तस्वीर भी नहीं कर सकते, सोच भी नहीं सकते, और ये अल्लाह ताला ने हमारे लिए बनाई। ईमान लाओ और अभी मैं बताता हूँ, वो चीज़ें करना शुरू कर दो हमारे लिए है वो। खैर बहरहाल अभी अल्लाह तबारक व ताला उसे कहेगा कि चल जन्नत में दाखिल हो जा। अब उसको जन्नत में पांव रखने की जगह मिल गई। आप लोगों ने देखा होगा हिंदुस्तान पाकिस्तान में रेलगाड़ी में, हमें तो तजुर्बा है, इतनी भीड़ होती है कि पांव रखने की जगह नहीं होती, तो कहते तो भाई पांव रखने की जगह दे दो, बस पांव रखने की जगह मिल गई, अब वो अंदर दाखिल हो जाएगा और खड़ा हो जाएगा। अब वो खड़ा होगा तो देखेगा जन्नत की ये नेमत है, वो नेमत है, ये कहीं घोर को देखेगा, कहीं गिलमन को देखेगा, खाने को देखेगा, सारी नेमतें उसके सामने आएगी, जन्नत के लोग को खुशहाल देखेगा। तो अल्लाह तबारक व तआला कहा कि अल्लाह तूने जन्नत के दरवाजे तक पहुंचा दिया है तो जरा सी जगह मुझे भी दे दे। बुजुर्गों और दोस्तों, ये हदीस है, गलत नहीं है, तफसील में अभी इसको बयान नहीं कर सकता कि इसलिए कि मुझे सिर्फ 10 मिनट 15 मिनट दी गए हैं और 10-15 मिनट में क्या कहूँगा मैं, लेकिन फिर मैं कहता हूँ अल्लाह जल्ल जलालहू व अमन वालों कहेंगे कि अल्लाह बंदे जा देख जगह, जहाँ कहीं तुझे जगह मिल जाए जा तुझे जगह देते हैं, और वो जन्नत में घूमेगा, लेकिन वहाँ तो सबकी जगह रिजर्व है। कहे अल्लाह सब जगह रिजर्व है, मेरे लिए तो कहीं जगह है ही नहीं। अल्लाह ताला कहेगा कि जा मेरे बंदे, सुन लो भाई, अल्लाह ताला कहेगा जा मेरे बंदे, तुझे जन्नत में दुनिया का 10 गुना ज्यादा मैंने दिया, दुनिया का 10 गुना, सिर्फ ब्राडफोर्ड नहीं, सिर्फ यूके नहीं, सिर्फ यूरोप नहीं, दुनिया, ये दुनिया की जितनी नेमतें हैं उस नेमतों की 10 गुनी ज्यादा, एक गुना नहीं 10 गुनी ज्यादा तुम दी। तो कहेगा या अल्लाह वहां पांव रखने की जगह नहीं, ताकि फिक्र मत करो, अल्लाह तबरक वाला उसके लिए वो जगह बना देगा। मुझे इस वक्त ये बताना है कि जन्नत में सबसे अखीर में जाने वाला, नमाज पढ़ी नहीं जाती, कुरान पढ़ा नहीं जाता, तस्बीह पढ़ी नहीं जाती, नेक काम किए नहीं जाते और जन्नत की उम्मीद लगाए बैठे हुए हैं, अल्लाह ताला हमें दे दे उससे कर्म से दे दे, इनकार नहीं है, लेकिन कुछ करो तो सही। जो यहाँ छोड़ के जाना है उसके लिए हम पूरी जिंदगी लगे पड़े हैं, खाना छोड़ देते हैं, पीना छोड़ देते हैं, सोना छोड़ देते हैं, सब कुछ छोड़ देते हैं। अल्लाह तबारक व ताला
उसको दुनिया का 10 गुना ज्यादा अता फरमाएगा। ये सबसे आखिर में जाने वाला होगा, तो जो पहले जाने वाले होंगे उनको अल्लाह तबारक व तआला कितना अता फरमाएगा। बुजुर्गों और दोस्तों, इसलिए ये ईमान बहुत ही ऊंची चीज है। जिस जगह पर, जिस मुल्क में, जिस दुनिया में हम बसे हुए हैं, ईमान के दुश्मन और ईमान को छीनने वाले हर तरीके से हमारे ईमान के पीछे पड़े हुए हैं। इसलिए ईमान को बचाना बहुत ज्यादा जरूरी है। आज मैं सिर्फ इतना ही बताता हूं, ईमान को बचाओ और ईमान को बचाकर ले जाओ, कामयाब हो जाओगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि हुदन लिल मुत्तकीन अल्लज़ीन युमिनूना बिल गैब, और 5 चीजें बताई अल्लाह ताला ने इस आयत में कि 5 चीजें कर लो, और ये 5 चीजें अगर तुमने कर ली तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि हुमुल फाइजून, यही कामयाब लोग हैं, पास जो है वो ये लोग हैं। एक तो इसमें बताया कि गैब के ऊपर ईमान लाना, जिसका भी सुन रहे थे आप, और उसके बाद है वयुकीमूना सलात, नमाज को कायम करते हैं, नमाज अदा नहीं करते बल्कि नमाज के लिए युकीमूना सलात कहा, युअद्दूना सलात नहीं कहा। कायम करने का मतलब ये है कि जो सुनन और मुस्तहबात है, जो खुशू और खुजू है, उन सब की रियायत करते हुए वो नमाज को पूरी पाबंदी के साथ अदा करते हैं, वयुकीमूना सलात। अब इसके ऊपर तो बारह नमाजों के मुतालिक सुनते रहते हैं, इसलिए चलो इसी को इतना याद रखो कि नमाज की पाबंदी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बुजुर्गों और दोस्तों, जिस नमाज को हम कुछ नहीं समझते, ये नमाज की पाबंदी कितनी ज़रूरी है, इसकी एक मिसाल मैं आपको बता दूँ कि जब आदमी की मौत आएगी, जब आए, जिस वक्त आए, जहां आए, जिसकी आए, उसकी कोई बात नहीं, लेकिन जब कब्र में दफन कर दिया जाएगा और मिट्टी डाल दी जाएगी, तो उस वक्त वो फरिश्ते, 2 फरिश्ते आएंगे और आकर सवाल जवाब करने के लिए उठाएंगे, तो उस वक्त वो आदमी उठेगा। जिस वक्त भी दफन किया जाए, ईशा के बाद दफन करो, फजर के बाद दफन करो, जिस वक्त भी दफन करो, जिस वक्त ये फरिश्ते उठाएंगे उसे, तो उसको कब्र में ये महसूस होगा कि सूरज गुरूब हो रहा है और मुझे असर की नमाज पढ़नी अभी बाकी है। अगर नमाज की फिक्र थी, नमाज की पाबंदी थी, नमाज पाबंदी के साथ अदा कर रहे थे, तो वहां पर भी याद आएगा कि भाई मेरे असर रह गई, सूरज गुरूब हो रहा है, फरिश्ते को कहेंगे कि अभी ठहर जाओ, मुझे नमाज पढ़ लेने दो, मेरी असर की नमाज बाकी है। फरिश्ते को कहेंगे अभी ठहर जाओ, मुझे असर पढ़ लेने दो। अल्लाह तबारक व तआला आप मुझे और आप हजरात को उसमें से बनाए, वरना वहां पर भी ऐसा ही रहा, कभी कुछ ना कुछ फरिश्ते कहेंगे कि भाई हम तो इम्तिहान ले रहे थे, और इसी वजह से इम्तिहान में तुझे ये दिखलाया गया कि नमाज की पाबंदी का एहतमाम है या नहीं। तो युकीमूना सलात, और फिर इसके बाद फरमाया कि वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून। बुजुर्गों और दोस्तों, मेरे पैसे, मेरा मकान, सर में भी और आप भी 10 रुपए है, 10 पाउंड है, तो निकलना बड़ा भारी होता है अपने, लेकिन ये कुछ भी अपना नहीं है, आए थे खाली हाथ थे और जा रहे हैं खाली हाथ है, कोई एक साथ अपने पास नहीं ले गया, ये सब माल और दौलत अल्लाह का था, अल्लाह ही का रहेगा और अल्लाह ही का है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ मुद्दत के लिए हमको इसमें इस्तेमाल करने का, तसर्रुफ करने का, उसमें काम करने का अल्लाह तबारक व तआला ने हमें हक दिया है, और वो ये देखता है कि हक में तुम खर्च करते हो या ना हक में खर्च करते हो। वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून। बुजुर्गों और दोस्तों, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने के जो सवाब है, फजाइल सदकात, हज़रत शेख की किताबें या तालीम में आप पढ़ते भी होंगे, उसमें बताया गया कितना सवाब और कितना फर्ज मिलता है। अगर हमने 5 पाउंड अल्लाह के रास्ते में दे दिए, तो वो 5 पाउंड अल्लाह के पास पहुंच गए,
और ये पांच पाउंड को अल्लाह तबारक व तआला बढ़ाता रहेगा बढ़ाता रहेगा बढ़ाता रहेगा, सवाब बढ़ते बढ़ते पांच पाउंड का सवाब ओहद पहाड़ के जितना हो जाएगा। इखलास के साथ जो दोगे अल्लाह के यहाँ कबूल होगा वो। बहरहाल ये सिर्फ पैसे खर्च करने के लिए इस आयत में नहीं कहा गया, पैसे खर्च करने के लिए तो अभी मौलवी साहब तुम्हारे सामने कुछ बताएंगे रास्ते, मम्मी हमारे लखनऊ में फेकुल में। लेकिन इसके अलावा अल्लाह ने जो दिमाग दिया है उस दिमाग को दीन के लिए इस्तेमाल करो। अल्लाह ताला ने ताकत दी है, ताकत को दीन के लिए इस्तेमाल करो। अल्लाह ताला ने सेहत दी है, वमिम्मा रज़क़नाहुम, जो कुछ हमने इनको दिया है, रोटी दी है, तरकारी दी है, खाना दिया है, सब उसी में शामिल है। सबको अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में देना चाहिए। ये दूसरी या तीसरी अलामत है जो ईमान वालों की है। बुजुर्ग और दोस्तों, हम ईमान वाले होने के बावजूद जब ये देखते हैं तो हमारी ये अलामतें हमें बहुत कमजोर मालूम होती है। इसको बढ़ाने की जरूरत है। अल्लाह ताला मुझे और आप सबको तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह।